हेलो एवरीवन। तो आप देख रहे हैं एक छोटे से प्यारे से मासूम बच्चे की स्टोरी जिसकी मम्मी उससे बहुत ज़्यादा नाराज़ है। देखिए मासूम किस तरह से अपनी मम्मी को मना रहा है, लेकिन मम्मी बस गुस्सा किए जा रहे हैं। तो अब क्या होगा इस बच्चे के साथ? तू मुझसे बात मत कर, बहुत हो गया तेरा। दुनिया भर में किसी काम का नहीं छोड़ा तूने मुझे। गटर में जाता है, वहाँ से मच्छी खाता है। बहुत गंदा बच्चा हो गया तू, दूर हट मुझसे। तू मेरे करीब आने की कोशिश मत कर, मैं तुझे मार दूंगी, समझ रहा है ना तू? देख, जा यहाँ से। सुधरने का नाम नहीं लेता, कितना भी पीटू तुझे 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 कुछ समझ में नहीं आता। परेशान हो गई हूँ मैं तुझसे, परेशान हो गई हूँ। क्या करूँ मैं तेरा? हे भगवान, कैसी औलाद दे दी मुझे, कुछ समझ नहीं आता मैं क्या करूँ। ऐसी औलाद से तो औलाद का ना होना अच्छा। जीना हराम करके रखा है इसने मेरा। अरे कितनी बार समझाऊं तुझे, मत जाया कर गंदे दोस्तों के साथ में। सब ने तुझे बिगाड़ के रखा है, जब देखो तब उनके साथ बाहर करता रहेगा। कहती हूँ घर में रुक। अरे मम्मी मम्मी मेरा मासूम चेहरा तो देखो मम्मी। मम्मी क्यों मुझे मारती? मम्मी मेरे दोस्त अच्छे हैं। मम्मी प्यार करा करो ना, कभी तो समझो मुझे मम्मी। हाँ मम्मी आप मान गए? हाँ मम्मी आप मान गई किसी तरीके से। वाह मम्मी, थैंक यू मम्मी, आपने मुझे माफ़ कर दिया। हाँ माफ़ के बच्चे, अगली बार अगर तूने ऐसा कुछ किया ना तो तेरी खैर नहीं। फिलहाल समझा रही हूँ, समझ गया। अभी तुझे नहलाती रहती हूँ, दिन भर नहलाती हूँ। बाहर जाकर गंदा होके आता है, फिर नहलाना पड़ता है तुझे। कितनी बार कहूँ मत किया कर ऐसा। अरे मम्मी अगली बार नहीं करूँगा, नहीं होऊंगा गंदा, ठीक है? घर में रहूँगा बस। मम्मी वो दिन याद करो जब हम ऐसे साथ रहते थे, याद आया ना? अब तो माफ़ कर दो मम्मी। चुप बैठ, सुन मेरी बात। कब से मुंह बंद करके रखा है तो भी बोले जा रहा है चिड़ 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 चिड़। कब बनेगा तू संस्कारी, कब बनेगा तू संस्कारी? अरे मम्मी सुनो ना, क्या संस्कारी संस्कारी करते रहते मम्मी। मैं आपका प्यारा बच्चा हूँ, क्या मैंने कभी कोई गलत काम किया है? बोलो बोलो, कभी किया है क्या गलत काम? मेरा चेहरा तो देखो कितना मासूम हूँ मैं, क्यों बार बार मुझ पर शक करते रहते हो मम्मी? नहीं तो रहने ही दे तू, मत मना मुझे, नहीं करनी बात। मैं अपना मुंह दिखाने लायक नहीं रही जब से तू मेरी जिंदगी में आया। मम्मा मुंह धो के हो गया हो तो चलो मुझे दूध पिला दो ना, कितनी भूख लगी है मुझे। मम्मा मम्मा आप सुन रहे हो? मम्मा मुंह धो दिया, मुझे दूध पीना है, छोड़ो मुझे दूध पीना है, मुझे दूध पिलाओ ना मम्मा। मम्मा दूध पिला दो। दूध के बच्चे, तुझे कितना मारूं मैं, क्या करूं तेरा? कितनी बार समझाया है, हाथ तोड़ दूंगा तेरे। तू संभल जा, तेरे को इतनी बार बोला, तू मेरी कोई बात नहीं मानता है। थोड़ा संस्कारी बन जा रे। फिर आ गया तू। तुझे मैं क्या करूं, हे भगवान, इस बच्चे का मैं क्या करूं, बचाऊं मुझे। अब तू तो गया गया, तू रुक।